तो दोस्तों आज चॉकलेट से बनने वाला आज इस बर्ड को देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे, क्योंकि ये मामूली बर्ड नहीं बल्कि दुनिया में पाए जाने वाला इकलौता ऐसा बर्ड है जो कि अपनी चोंच में किसी भी चीज को बाहर कर बहुत ही आसानी से निगल सकता है। लेकिन दोस्तों इस विचित्र बर्ड को देखने से पहले आप इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपकी एक लाइक और प्यार से हमें बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलता है। तो दोस्तों आज मैं आपको जिस विचित्र पक्षी के बारे में बता रहा हूँ उसका नेम पेलिकॉन है, जिसे हमारे हिंदुस्तान में हवासिल पक्षी बोला जाता है, क्योंकि अपनी एक सांस में किसी भी चीज को अपने चोंच में भरकर उसे बहुत ही आसानी से मारकर निगल सकता है। और ये पेलिकन इसी तरीके से अपनी पेट की भूख को खत्म करता है। दोस्तों क्या आपने कभी इस पेलिकन को देखा है? अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और अब ये पेलिकन बनकर तैयार होने वाला है, जिसे आज चॉकलेट से बनाया गया है। ये देखने में इतना ज्यादा रियल और फैंटास्टिक होता है कि जब आप इसे सामने से देखेंगे तो उसे देखने के बाद आपके भी होश उड़े के उड़े रह जाएंगे। अगर आप भी